हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपका अपना बिशारत जेके 11 वाला। आज मैं बताऊंगा अगर आपकी गाड़ी के आगे खट-पिट की आवाज़ आ रही है, उसको कैसे पहचानना है और कैसे ठीक करना है। वीडियो पूरी देखिए। खराब रास्तों पर अगर आपकी गाड़ी खट-खट की आवाज़ कर रही है तो समझ जाओ उसके रबड़ बुश खराब हो गए हैं। सबसे पहला कारण है जो ये लिंक रोड है, इसके ये रबड़ बुश घिस जाएँ तो गाड़ी खराब रोड पर बहुत ज़्यादा खट-पिट की आवाज़ करती है। इसको ज़रूर चेक करें। दूसरा, इस टाई रैड एंड को चेक करो, इसके नीचे भी जो रबड़ बुश लगा है इसको भी चेक करो। तीसरा ये है अपर वाल जॉइंट, इसका नाम है अपर वाल जॉइंट। अगर ये खराब हो जाए तो गाड़ी बहुत ज़्यादा खटपिट की आवाज़ करेगी। इसके बाद है ये जंपिंग राड, इसके अंदर जो ये कट वाला बुश लगा है ये भी खराब हो जाता है तो गाड़ी बहुत ज़्यादा खटपिट की आवाज़ करती है खड्डों वाली रोड पर। ये बहुत सस्ते आते हैं, इनको बदलवाते ही गाड़ी की आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाएगी। ऐसी ही जानकारी के लिए बाइक के पेज को फॉलो और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।